हेलो एवरीवन, आपका मेरे चैनल वेज किचन तड़का में स्वागत है। फ्रेंड्स, वैलेंटाइंस डे आ रहा है, इसके लिए हम बना रहे हैं स्पेशल कप केक। ये कप केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। इनको आज हम बनाएंगे माइक्रोवेव में। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कप केक बनाने के लिए मैंने एक बाउल ले लिया है, उसके ऊपर एक छन्नी रख दी है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 कप मैदा, आधा कप पीसी हुई चीनी। आप नॉर्मल चीनी को मिक्सी में पीस लें। 1 चम्मच कोकोआ पाउडर, 1 छोटी चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है बेकिंग पाउडर, 1/4 चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है बेकिंग सोडा। अब हम इसको छान लेंगे। देखिए, मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट को छान लिया है। अब हम इसमें 1 कप मैंने दूध लिया है और थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालते जाएंगे और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है। इसमें 1 चम्मच मैंने वेनिला एसेंस डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच रेड फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसके बिना भी बना सकते हैं। क्योंकि हम रेड वेलवेट केक बना रहे हैं ना। ये देखिए, एक रिबन की तरह बन रहा है। हमें इसी कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। हमारा बैटर बनके रेडी हो गया है। कप केक बनाने के लिए मैंने ऐसे मोल्ड ले लिया है और 1 चाय वाले कप ले लिए है। चाय वाले कप हर किसी के घर पे होता है, आप उसमें भी आराम से केक बना सकते हैं। मैंने ये माइक्रोवेव सेफ एक ट्रे ले ली है और इसको ऑयल से ग्रीस कर देंगे अच्छे से। कप को भी अच्छे से ग्रीस कर देते हैं। ये मैंने पेपर कप ले लिए हैं, इसमें ये लगा देंगे एक एक। इनको भी अच्छे से ग्रीस कर देंगे। अब हम इसमें बैटर डाल देंगे। हमने इनको 1/3 कप ही भरना है, क्योंकि ये केक फूलेगा भी। अब मैंने इसको माइक्रोवेव में रख दिया है और 2 मिनट के लिए लगा देंगे। 2 मिनट हो गए हैं।
तो ये देखिए हमारा कपकेक अभी बनके नहीं तैयार हुआ, मैंने 1.5 मिनट और लगाया और ये देखिए कपकेक बनके रेडी हो गया है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। एक टूथपिक ले ली है और इसमें डाल के देखिए ये बिल्कुल भी टूथपिक से नहीं चिपका, इसका मतलब है ये बनके रेडी हो गया है। जब तक कपकेक ठंडे हो रहे हैं तब तक हम इसकी व्हिपिंग क्रीम बना के रेडी कर लेते हैं। मैंने आधा कप व्हिप्ड क्रीम ले ली है और इसको एक बाउल में डाल दिया है। 1/4 कप मैंने इसमें चीनी डाल दी है, पाउडर शुगर। व्हिप्ड क्रीम बनाने के लिए मैं इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी बीटर ले सकते हैं, चाहे तो जो मिक्सी होती है उसमें भी बना सकते हैं। पहले हम इसको बिल्कुल लो स्पीड पे चलाएंगे, फिर स्पीड बढ़ाते जाएंगे और हाई स्पीड पे इसको बनाएंगे। पाँच मिनट में ही हमारी क्रीम बनके रेडी हो जाएगी। ये देखिए हमारी क्रीम बनके रेडी हो गई है। बस 1 मिनट चला देंगे और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी व्हिप्ड क्रीम बनके रेडी हो गई है। अब मैंने एक नोज़ल ले लिया है और एक पाइपिंग बैग ले लिया है। कांच के गिलास में पाइपिंग बैग को ऐसे लगा देंगे और इसमें डाल देंगे व्हिप्ड क्रीम। कपकेक को मैंने बाहर निकाल लिया था और इस पे कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं अपने मन का। ऐसे ही सभी कपकेक के ऊपर हम डिज़ाइन बना देंगे। आप चाहो तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं। ये देखिए मैंने सारे कपकेक के ऊपर डिज़ाइन बना दिया। अब हम इसमें हल्का हल्का छोटे छोटे ये डिज़ाइन बना देंगे। ये मैंने सिल्वर बॉल ले ली है, इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी डाल देंगे। और मैंने थोड़े से कलरफुल स्प्रिंकल ले लिए हैं, वो भी इसके ऊपर डाल देंगे। आप चाहो तो आप इसके ऊपर कोई भी फ्रूट्स वगैरह कुछ भी लगा सकते हैं। ये स्प्रिंकल्स वगैरह बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, इसलिए मैं लगा रही हूँ।
देखिए कितने बढ़िया हमारे कपकेक बन के रेडी हुए हैं। और फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। इसी तरह आप मुझे फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं।